सबने मुझे बार बार मना किया। बार बार मतलब लिटरली बार बार मना किया। कहा यार क्यों ही जाना है। मैंने भी एक बार सोचा कि क्यों ही जाना है, लेकिन फिर मैंने सोचा कि जाकर तो देखते हैं। और यह फैसला एकदम सही फैसला रहा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कहीं अगर जाना हो और आप घर से जल्दी निकल जाएं और या फिर कुछ ऐसा हो जिसे भूले नहीं। ऐसा हो जाए तो क्या ही बात रहे। इतनी तेज धूप में पास के दुकान पर भी जाने का मन नहीं करता है। लेकिन यहाँ की डेस्टिनेशन जो है उसके बारे में सुन के तो मेरा मन बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है कि कब पहुँचेंगे। गर्मियों में यहाँ लोग आना तो चाहते हैं पर लेकिन सिर्फ एक वजह से आ नहीं पाते, और अगर आ जाते हैं तो उन्हें वापस घर जाना पड़ता है। मम्मी हाय कहता का जब तक हम पहुंच रहे हैं तब तक आप सब्सक्राइब कर दो। वहीं पर जबलपुर है। ना जाने इस मंदिर में अलग ही वाइब है। आप अगर आओगे ना तो आपको बहुत सारी चीजें देखने को नहीं मिलेंगी। ऐसा लगेगा कि सिर्फ थोड़ी बहुत मूर्तियां हैं और एक गर्भगृह में मूर्ति है जिसकी बहुत अच्छे से पूजा होती है। लेकिन यहाँ की वाइब जो है ना वो आपको अलग ही फील देगी। अरे वहां से कहां से भाग पानी फेंका पानी की बोतल ये तो पानी ये उनके भगवान के लिए क्या बड़ी देर चिक चिक पिक पिक करने के बाद फाइनली एक बोट मिल गई हमको। आधे घंटे का डेढ़ तना था किसी पेड़ का, वो तनवा भी जब खोद के यहाँ हर बोट की एक सबसे बड़ी खास बात यह है कि आप जिस भी बोट पर बैठेंगे वहाँ पे एक ऐसा व्यक्ति होगा जो आपको हंसाएगा, जो आपको चुटकुले सुनाएगा, या हो सकता है कोई कहानी भी सुनाए। लेकिन बस गारंटी इस चीज़ की है कि आपको बोर नहीं करेगा। क्या आप और मैं कभी ये बात को सोच सकते थे कि पत्थरों को भी तराशा जा सकता है और इतनी खूबसूरती से तराशा जा सकता है? ये तो कभी ही नहीं सोचा होगा। आप विश्वास नहीं करेंगे, सामने से देखकर आपकी आंखों को भी भरोसा नहीं होगा कि ये हाथ से बनी चीजें हैं। पूरी मार्केट ऐसी थी मानो सेम चीजें हर दुकान में बिक रही हों, लेकिन सेम चीजों को देख के आपको खुशी बहुत हो रही होगी।
इन सबको देख के मेरे दिमाग में एक ही सवाल आ रहा है कि ये जितना ऊपर दिख रहा है उतना नीचे है और उसके भी नीचे कितना है। मछली नहीं खाते। ये देखो सभी लोग बीच वाले भगवान की जय हो। ये सिर्फ एक डिटेल लगाने से महाशिवरात्रि के दिन एक तिल के बराबर ऑटोमेटिक राउंड लेते हैं। मार्बल का साइड ऑटोमेटिक बोलेगा गाइड कमेंट्री पॉइंट थोड़ा इंतजार का मजा लीजिए आप। यहाँ करीब करीब 5 से 6 कलर के पत्थर हैं। लाइट स्काई ब्लू, वाइट, ग्रे, हल्का डार्क ब्लू, ग्रेइश और बहुत ज़्यादा वाइट। सब बहुत खूबसूरत हैं। जिन लोगों को यहाँ बोटिंग करने आना है वो 15 जून से पहले या 15 अक्टूबर के बाद आए, क्योंकि 15 जून से लेकर 15 अक्टूबर तक बोटिंग यहाँ पे क्लोज रहती है। फोटो निकालेंगे भैया? नहीं। थोड़ा रिस्क और लेके आओ, ऐसे निकल के वहाँ देखो, वो देखो किस तरह